कॉलम की डिशटरिंग के बाद सबसे पहला काम होता है क्यूरिंग करना। और क्यूरिंग का सबसे अच्छा तरीका होता है कॉलम के ऊपर चारों तरफ से जूट बैग से हम लपेट दें। इससे क्या होगा, क्यूरिंग करने वक्त वाटर हमारी पूरे दिन होल्ड रहेगी। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो क्यूरिंग के 1-2 घंटे बाद हमारी कॉलम सूख जाएगी और इससे कॉलम का स्ट्रेंथ कम हो जाएगा। जितनी अच्छी क्यूरिंग होगी उतना अच्छा कॉलम का स्ट्रेंथ होगा।